मीरपुर खास शहर में तरक्याती काम ना होने पर नौजवानों की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई। मजीद अहवाल बता रहे हैं उबैदुल्ला कोरी। मीरपुर खास शहर में तरक्याती काम न होने और शहर को खंडरात में तब्दील करने के खिलाफ नौजवान सड़कों पर निकल आए। नौजवान समाजी फोरम मीरपुर खास की जानिब से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में मुबैना जारी करप्शन व मेयर अब्दुल रऊफ गोरी के खिलाफ मार्केट चौक पर एहतजाज किया गया। इस मौके पर मोहम्मद खान चानी, बिलाल पंवर, आबिद कोरी, सत्तार कैर, बबलू सिंधी और दिगर का कहना था कि मीरपुर खास सिंध का चौथा बड़ा शहर है, लेकिन मेयर की मुबैना करप्शन के बायस शहर खंडरात में तब्दील हो चुका है। तरक्याती कामों के लिए मुख्तस रकम अवामी फलाह व बहबूद के बजाय ज़ाती खानदानी अखराजात के लिए इस्तेमाल हो रही है। खस्ता हाल मीरपुर खास का है, गटर नाले खुले पड़े हैं, तरक्याती कामों से ना महरूम है और करप्शन अरबों रुपए की जो हर महीने में बजट आती है मीरपुर खास की वो मीरपुर खास में नजर नहीं आ रही, कहाँ लग रही है। जबकि दूसरी जानिब मेयर मीरपुर खास के खिलाफ शहरी मुराद पंवर की जानिब से सदर पाकिस्तान को भी खत लिखा गया है, जिसमें कमिश्नर मीरपुर खास ने मेयर अब्दुल रऊफ गोरी से जवाब मांगा है। कैमरामैन आरिफ और परवेज के साथ उबैदुल्ला कोरी, एक न्यूज़ मीरपुर खास। वापस आएंगे ब्रेक के बाद।